वाव, इतना सारे व्हीकल्स। ओ नो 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 नो, इतना सारी गाड़ी। ओ ये फ्लाइट, ओ स्कूटर। ओ नो नो, आगे देखिए। ओ एक बाइक, रेसिंग बाइक। No, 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 वाव, no. नो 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 नो, क्या है ये? बिल्ली। ओ नो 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 नो। आगे क्या है ये? अब उसका मतलब वहाँ गिनना पड़ेगा। पहले हम कलेक्टिंग करेंगे। पहले हमारी इतना बड़ा No, no, बिल्ली no, को no. कलेक्टिंग करेंगे। वाह, ये तो 50 किलो है। उसको मैं वहाँ कलेक्टिंग बास्केट में रख दिया। उसको बैठो बैठो बैठो, उसको बैठो। ओके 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 ओके, चलो। तो ये एम्बुलेंस को पहले से लेना पड़ेगा। तो ओहो नो, उसको वहाँ रख दिया। तो चलो, सबसे पहले हमारी बाइक को उसको गिराना पड़ेगा। तो चलो, ये देखो। वाह, अच्छी से साउंड है। उसके बाद देखो, ये इमरजेंसी हमारी एम्बुलेंस 108। वो तो अच्छे से ड्राइव हो रहा है। ओहो, वो गिरना पड़ेगा। ओहो, अच्छे से गिर गया। ओ नो, उसके बाद ये हमारी ट्रक। चलो ट्रक। ओ नो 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 नो। वाह, अच्छे से गिर गया। और एक हमारी ट्रक, छोटा ट्रक है। बम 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 बम। वाह, अच्छे से बाहर चला गया। उसके बाद कोई, चलो चलो, उसके बाद ये हमारी क्या है? ये तो टिकटर है। अच्छे से ड्राइव। चलो, उसको वहां पे गिरना पड़ेगा। नो नो, अच्छे से गिर गया। उसके बाद देखो देखो देखो, ये क्या है? ये तो आमिर मिल्टन कार। ओ नो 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 नो, बम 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 बम। इतना लंबा गाड़ी है, कैसे गिरेगा? वाह, बाहर चला गया। उसके बाद ये हमारे के स्कूटर। चलो, उसको मैं ड्राइविंग करेंगे। ओ नो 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 नो। वाह, वो तो अच्छे से गिरा। उसके बाद देखो देखो। ओके ओके, उसके बाद ये हमारे शमू है। चलो, उसको भी वहाँ गिराएंगे। ओ, वो तो अच्छे से गिर गया। उसके बाद देखो। ओ नो नो, ये क्या है? इंडियन ऑयल टैंकर। चलो, उसको भी वहाँ गिराएंगा। वाह, वो तो बाहर गया। कोई बात नहीं। उसके बाद देखो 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 देखो, ये क्या है? सुपर बस। चलो, उसको भी वहाँ पे गिराएंगा। तो चलो, लो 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 लो, वो तो अच्छे से गिर गया। उसके बाद देखो, क्या है? ये तो सुपर कार। चलो, उसको भी वहाँ लेंगे। वाह, वो तो अच्छे से गिर गया। उसके, चलो, उसके बाद ये हमारे फ्लाइट। तो ऊपर से जाना पड़ेगा। वो तो अच्छे से ऊपर से उड़ गया। वाह, अच्छे से क्रश हो गया। सीएनजी ऑटो। चलो, उसको भी ड्राइव करेंगे। No, no, no. क्या हो गया? कोई बात नहीं। उसको बीच में गिर गया। उसको देखो। ओ नो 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 नो, ये क्या है? और एक बात, वो रास्ता ब्लॉक हुआ। क्या हुआ? मेरी गाड़ी पलट दिया। कोई बात नहीं। वाह, बिल्ली को मैं पलट दिया। उसके बाद देखो, हम ड्राइविंग करेंगे। नो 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 नो। वो तो अच्छे से गिर गया। उसके बाद देखो, ये लास्ट में ये क्या है? ये तो मोटे मोटे का एक ट्रक मिल गया। ओ नो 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 नो, बहुत अच्छे से ड्राइव हो रहा है। उसको वहाँ गिरना पड़ेगा। ओ, अच्छे से गिर गया। इतना सारा माल देखो, उसको हटा देंगे। देखो देखो, इतना भी केस। ओके ओके, फटाफट मेरे चैनल सब्सक्राइब करो। ये क्या है? ये तो बस को रख दे। ये देखो, ये कैप वाला ट्रक, ये कार है। ये क्या है? उसके बाद देखो। ओके ओके, नो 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 नो।